कहानी बिल्ली और चूहे की अनोखी दोस्ती। का घर में बिल्ली और कई चूहे रहते थे। हर दिन बिल्ली एक एक करके चूहों को पकड़ने की कोशिश करती, लेकिन सबसे छोटा चूहा बहुत चालाक था। एक दिन बिल्ली फिसलकर बालकनी से गिर गई और उसकी टांग में चोट आ गई। अब वो चल नहीं पा रही थी और भूखी थी। सभी चूहे खुश हुए, पर छोटा चूहा बोला, हमें किसी की मुसीबत में खुशी नहीं मनानी चाहिए। वो चुपचाप बिल्ली के लिए खाना ले आया। बिल्ली हैरान रह गई। तू मुझे खाना क्यों दे रहा है? चूहा बोला, क्योंकि हम दुश्मन हो सकते हैं, लेकिन दया सबसे बड़ी ताकत है। कुछ दिनों बाद बिल्ली ठीक हो गई और फिर कभी किसी चूहे को नुकसान नहीं पहुंचाया। अब बिल्ली और चूहे अच्छे दोस्त बन गए। सीख, मॉरल, दया और समझदारी से सबसे बड़ा दुश्मन भी दोस्त बन सकता है। बच्चों, अगर आपको ये प्यारी सी कहानी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना।